अगर तुम हेलीकॉप्टर को मूविंग शिप पर ऐसे उतारते हो जैसे स्केटबोर्डिंग हो, तो समझो तुम प्रो हो गए। चलो शुरू करते हैं हवा से। हवा की दिशा का हमेशा ध्यान रखो। हवा के खिलाफ उतरने से तुम्हारा कंट्रोल बढ़ेगा। अगली टिप, स्पीड पर नजर रखो। धीरे और स्टेबल तरीके से आना ज्यादा सेफ रहेगा। अब बात करते हैं बातचीत की। पायलट और शिप के क्रू के बीच साफ साफ बातचीत बहुत जरूरी है। क्रू को लैंडिंग की जगह की पूरी जानकारी दो और उनके निर्देशों को मानो। आखिर में लैंडिंग वाली जगह को अच्छे से समझो। डेक की निशानियों को ध्यान से देखो और उसी के हिसाब से उतरो। प्रैक्टिस और सब्र से ही तुम इस कला में माहिर बनोगे। तो अगली बार जब तुम्हारा मिशन मूविंग शिप पर हो, तो ये टिप्स याद रखना। हैप्पी लैंडिंग।